हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एमसी का एक प्रोडक्ट एलो कोप केयर सिरप। इसको हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे और इससे क्या क्या लाभ है, क्या फ़ायदे हैं, हम आपको सारी चीज़ इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आप इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको हर एमसी के प्रोडक्ट को हम अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे और उसके आपको बेनिफिट्स हम आपको बताएंगे। प्रेस करें सब्सक्राइब बटन। अब वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाइए और ये बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एमसी का एक प्रोडक्ट है जो एलो कोप केयर सिरप है। ये प्राकृतिक जड़ी बूटियों के गुणों से भरपूर है। ये बहुत सारे जड़ी बूटियों से मिलकर बना है। तो दोस्तों, चलिए इसे हम ओपन करके हम आपको दिखा देते हैं कि ये किस प्रकार का है और इसके क्या लाभ हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक कोप केयर सिरप है। इसमें अगर आपको बहुत दिनों से खांसी है, अगर आपका खांसी नहीं ठीक हो रहा है, तो आपको इसे इस्तेमाल करना होगा। इसके इस्तेमाल से आपका खांसी बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म हो जाता है। तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह 10 ml ले सकते हैं और शाम को 10 ml। अगर कोई बच्चे को खांसी है तो उसे 5 ml सुबह को दे सकते हैं और शाम को 5 ml। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये ढक्कन है। इसमें आपको दिया गया है कि 5 ml और 10 ml इसमें लिखा हुआ है, तो आप उसी के अनुसार इस ढक्कन में आपको निकालना है। तो दोस्तों, अगर आप एमसी का कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो इसमें आपको बेनिफिट मिलता है। अगर आपके पास एमसी का आईडी है तो आप कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो आपको 10% से लेकर 40% तक का डिस्काउंट मिलता है। यानी कि आपको डिस्काउंट कार्ड बनाना पड़ता है, यानी आपको एमसी का आईडी बनाना पड़ता है। तो आपने अभी तक आईडी नहीं बनाया है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर एक वीडियो है, उसे आप देख लेंगे। आप घर बैठे आसानी से आईडी बना सकते हैं और वो आईडी से आप कोई भी एमसी का स्टोर जाके आप ये प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हैं, जिससे आपको 10 से 40% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप वो वीडियो ज़रूर से ज़रूर देख लें और अपना आईडी बना लें। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, WHO से प्रमाणित भी है और ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक है। इसमें कोई आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, और आप चाहते हैं कि आपको इसी तरह का वीडियो हम देते रहेंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ज़रूर दबा लेंगे। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत। गुड एमसी।